गुड मॉर्निंग। आज मैं अपने लिली गार्डन में आ गई। ये देखो कितने प्यारे प्यारे लिलीज खुल गए। बहुत ही अच्छा खुले। रेन लिलीज है ये एक्चुअली। ये रेनी सीजन में खुलते हैं। बहुत ही खूबसूरत है ये लिलीज। और ये देखो कितने अच्छे, बहुत ही मेरे को इतनी खुशी हो रही। और ये देखो मैं चुक्का भी थोड़ा हार्वेस्ट कर ली थी आज हमारे गार्डन से। ये देखो कितना सारा चुका हुआ। थैंक यू फॉर वॉचिंग। कमेंट करो, सब्सक्राइब करो।